Hi guys, and welcome to the fourth lecture, and this is the final lecture for the coded inequalities. And in this video we'll cover some topics like the questions in the last session which I have given you to cover yourself, and I'll discuss one more inequalities questions also along with the coded inequalities, right? So let's begin what we have left in the last session. I think this was the question inequality, coded inequality example 2, in which it says, in the following question, the symbol @ hashtag percentage dollar and star are used with the following meaning as illustrated below. So @ means A is not smaller than B. And you can see in this question exactly that, you know, when I said that, you know, sometime you get complementary form also. It doesn't say A is smaller than B. It says A is not smaller than B. So what does it mean basically? It means that A is greater than equal to B, right? A star hashtag B means A is neither smaller nor equal. So it means A is, let me remove it, A is greater than B. A percentage B means A is neither smaller nor greater than B. So it means A equal to B, and A dollar B means A is not greater than B, which means A is smaller than equal to B. And the A star B means A is neither greater than nor equal to B. So it means A is smaller than B. I hope this all five forms are clear. I had already discussed in my basic form, and all the given five options are here. The given options are only one is true, only two is true, either conclusion one or two is true. If neither conclusion one nor two is true, and both conclusion one or two are true, right? So the main agenda right now, you must have got this. And then we can proceed with the questions which is given here, all the 10 questions as you must have seen from the last example. So what we'll do, we'll quickly put it down on our screen. So we'll take one here. We'll do it here, right? I hope you remember this flowchart. It's not a big problem for you, I guess. You should do it quickly as see on your screen, right? Now we can just keep representing in the form of from here. So greater than equal to is @, right? So I'll just change, this is @, I'll go back, hash is greater than hashtag, then equal to is percentage, then dollar is less than equal to. I hope you remember the form should be the same, and star means neither greater, so that will be the last one, which is this one, right? So once we have done this, we can start doing with our statements, which is this one, right? M percentage n n o o p P, K, L and L, M, right? So P and K is there, right? This first one is P and K. So how we need to do? See, P, O is here, O, N is here, and M is there, L, M is here, and you know, you can reach then K, L. So it means you have to collectively begin from here and then go to till the here. Like you have to go this way and then come from here, right? So I'll note it down for you. O star P is there, right? So if I have to be in this direction, I need to convert it back, right? So from what I said is P star O is there. So if this one I have considered, the opposite should be P hash O if I move in that direction. So what should be the thing? Like it should be P star O. We should do it very quickly. So I just for the representation's sake, I am going slow, and then O dollar N. Obviously, the opposite of dollar is @. So O @ N should be there, right? @ N, right? Then N M percentage N is given. So again,
ulta of percentage will be percentage, so n percentage m. And then L star M is there. So star opposite is what? What is the opposite? It's dollar, right? Sorry, hashtag. So that will be M hashtag L. Right? And then K dollar L is given. So opposite of dollar, obviously you have at the rate. So we'll go with at the rate. So L at the rate K. So now you can see you got in a form of this flow. Flow is very important. And then you can make a relation between P till K, because that is the option given in the first statement, the conclusion given in the first statement. So let's start dealing with our flow chart. From hashtag we begin, right? To at the rate, we go to at the rate, but we have to come down its opposite direction. Then we go to percentage. This is the next one. So we were here. So we go again to percentage and we come back. Right? And then we are at hashtag. That we are at hashtag. Right? And then we go to at the rate. So we go back to at the rate and then we come back. Right? This flow you must have understood. So final conclusion should be P hash K, that is given here. Right? So first one follows. Correct? Now the next one is N K. So obviously if I go in this path, I could solve my question, right? So from here till here, I have to go, right? So I'll consider from percentage. So I'm here at percentage and then I go to hashtag. I will stay there because the direction is in that flow. And then from at the rate, I'll come back again because at the rate was the next. So hashtag should be there. So this is also there. The final conclusion should be N hashtag K. Right? So N hashtag K is also following. So what should be our answer in for this one? It should be if both conclusion 1 and 2 are true. So the fifth one should be our answer for this one. Right? I hope so. There is no confusion in this. So I have removed that and we can begin with the second one. And which is our point of discussion is A star F. So from A I have to reach F. So B is there. So next B, C will be there, C, D will be there, D, E and E, F, right? So you can see from what should be the flow. I'll maintain that flow as it is. So A hashtag B is there. So I'll not change it. So A hashtag B and then B hashtag C as it is because the flow is same. C percentage D, the flow is same. So I'll keep it right there. D at the rate E, again the flow is same and entire thing the flow was same. E at the rate, sorry, I'll change it to F, right? So this completes from A to F. Now we can use our flow chart, right? So how from here to here we'll go, we'll begin with hashtag. So and the second one we are at hashtag, correct? We go to percentage, we have to go there because here it was percentage, we come back. Then we go to at the rate because here at the rate was here. We were here. We go to at the rate but the flow was opposite. So we come back. And then star. The star is here, right? There is no connection between these two. So no. This, there cannot be any, you know, conclusion regarding this two. So now we'll go from second conclusion. That is D to F. So from here to here. So we will consider just these two. So it means at the rate and star. So we are at the rate, we have to go to star. So like, no, there cannot be a this cross kind of like connection between these two. So both doesn't follow. So what will become, if neither conclusion one nor two follows. So fourth should be our answer. I hope everything is clear right now. Now let's begin with the third one, right? So A at the rate F. One important thing to notice whenever I solve these questions that there could be a chance of either or. Why? Because see, AF is here, AF is here. It means, you know, whatever conclusion I get, I should, you know, keep in mind the either or case. So let's reach from A to F, from A to B, B to C, C to D and E to F, right? So we can use the same thing, right? Because this was the same statement. So we don't need to change it and we can deal with the normal thing. So how we do this?
we'll begin with hashtag, next is hashtag, so we stay here. Percentage is next, so we move there and come back because the direction is opposite. We go to @ because @ is next. So we go @, we come back again because the direction is opposite. And we go to star. Star we cannot conclude, right? So there is no relationship between, this ANF. Now we need to check the two options. If they cover the entire number line, our game is done. So A@F means A is greater than equal to F. A* means A is less than F. Obviously, does it cover our entire number line? Yes, definitely. It covers our entire number line. So what should be our answer? If either conclusion 1 or 2 is true. So answer should be 3. I hope there is no doubt regarding this. And you can see how easy it becomes when you follow these kind of chart. You know, all these you can deal easily. And next, let's move to the next one. So I've again placed the same rough this diagram. You don't need to redraw it always. Just remember, all you need to do is do it on your mind and as quickly as you can relate the two things. Like, you don't even need to write it on the like what I'm writing right now, because kya hota hai ki main jo likh raha hu wo representation form ke liye likh raha hu. So let's begin. तो अब देखते हैं, लेट्स सी, x एंड u के बीच में कनेक्शन है यहाँ पे, राइट? सो x y y z एंड यू नो फिर तो यहां तो नहीं होगा, तो फिर w x एंड देन w v एंड v u, ये तीन लेके हो जाएगा. सो हाउ टू डू इट, w x इज देयर, तो इसको चेंज करना होगा उल्टा डायरेक्शन में, x w के बीच में फ्लो लाना होगा. तो कैसे होगा, स्टार के अपोजिट क्या है, हैश, राइट? सो लिख देते हैं x हैश w, राइट? अब v डॉलर w है, तो डॉलर के अपोजिट क्या है, @ है डॉलर के अपोजिट. सो w @ v, ठीक है? एंड देन v u स्टार v है. अब इसको उल्टा करने के लिए स्टार का अपोजिट हैश है, तो हैश u, ठीक है? तो x और u के बीच में हमारा कनेक्शन बन गया. अब बस हम यूज करेंगे, वी स्टार्ट यूजिंग आवर फ्लो चार्ट. सो हैश इज हियर, @ वी कम बैक एंड फिर हम जाएंगे x स्टार हैश पे रह जाएंगे क्योंकि यहाँ पे हैश ही है. तो हमारा आंसर फर्स्ट डॉल जो कंक्लूजन आएगा वो x हैशटैग u आना चाहिए जो फर्स्ट है. अब z @ u, ठीक है? तो x और z के बीच में कोई रिलेशन है, तो हाँ एक्स वाई है और वाई जेड है, तो उस टर्म में हम इसके पीछे खींच देते हैं. तो कैसे करेंगे, एक्स @ वाई है, तो उल्टा लेना होगा, वाई @ कुछ वाई डॉलर, सॉरी ये @ के अगेंस्ट यू कैन सी ये है डॉलर है, तो वाई डॉलर एक्स लिख सकते हैं इसके टर्म यहां इसके लिए बदले, ठीक है? और वाई परसेंटेज जेड है, तो फिर उल्टा लिखना होगा परसेंटेज का, तो परसेंटेज का उल्टा परसेंटेज हो जाएगा, तो z परसेंटेज y हो गया. तो इस अकॉर्डिंग हमारा z से u तक का रिलेशन बन गया. तो स्टार्ट करते परसेंटेज से, परसेंटेज से डॉलर गए, डॉलर पे ही रह गए, हैशटैग के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, तो यहीं पे हमारा काम खत्म हो गया, सेकंड वाला नहीं आ रहा है. तो क्या होगा, ओनली कंक्लूजन 1 इज ट्रू, तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा, राइट? अब आप देख रहे हैं कितना ईजी हो जा रहा है ये बनाने के लिए. अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा ये 10 क्वेश्चन में. जनरली 5 के केसलेट में आते हैं, तो जस्ट फॉर योर प्रैक्टिस मैंने दिया है 10 क्वेश्चन. अब जो है एन और के बीच में, ठीक है? एन ओ है, ओ पी है, फिर ये छूट गया यहाँ पे नहीं होगा, तो फिर एम एन है, एम एल है और एल के है, ठीक है? तो ये तीन से हो जाएगा. तो पहले चेंज करते हैं, एन को अपने फ्लो में लाते हैं, तो परसेंटेज है तो परसेंटेज सेम रह जाएगा, तो एन परसेंटेज एम हो जाएगा, ठीक है? फिर L स्टार M है, तो स्टार का अपोजिट हैश है, तो हैश L हो जाएगा, ठीक है? फिर K डॉलर है, तो उसको चेंज करना होगा, @ आ जाएगा, L @ K हो जाएगा. अब हमारा वो हो गया, क्रिएट हो गया. तो N से लेके K के बीच में, तो परसेंटेज से बिगिन करेंगे, हैश पे जाएंगे तो वहीं पर रह जाएंगे, @ पे गए फिर वापस आ गए, तो हैश होना चाहिए, तो वो नहीं है यहाँ पे, तो परसेंटेज है, सो वील क्रॉस दैट आउट. एम पी हैश के, ठीक है?
तो अब एन से पहले देखते कि कुछ है कि नहीं, मतलब जो हमें पी पे करे, तो पी और ओ है और ओ एर एन है, तो ये दोनों को जोड़ना होगा। तो पहले कैसे करते हैं, एन डॉलर ओ है तो डॉलर का अपोजिट एट द रेट है, तो ओ एट द रेट एन हो जाएगा, ठीक है। अब ओ स्टार पी है तो स्टार का अपोजिट ये है, तो हैशटैग हो जाएगा पी हैशटैग ओ। अब हमारा वापस से पी से के बीच में रिलेशन फॉर्म हो गया, तो हैशटैग से बिगिन करेंगे, एट द रेट गए वापस आ गए, परसेंटेज गए वापस आ गए, हैशटैग पे रह गए, एट द रेट गए तो वापस आ गए, तो हैशटैग ही आ रहा है जो कि हमारा कंक्लूजन है। तो ऑप्शन टू हमारा कंक्लूजन है, तो अगर हम लिखेंगे तो ओनली कंक्लूजन टू इज ट्रू, तो हमारा जो फिफ्थ का आंसर होगा वो सेकेंड होगा। अब आपने देख लिया कैसे, हाउ इज इट कमिंग राइट। अब लेट्स बिगिन फॉर द सिक्स्थ वन, कंक्लूजन पे डायरेक्ट जाते हैं। अगेन आप देखो ए और ई के बीच में और सेम वर्ड है राइट, ए ई है यहाँ पे, सेकेंड में भी ए ई है, तो कुछ ना कुछ तो होगा, पर फिर भी चेक करते हैं। पहले ए बी है, बी सी पहुंचेंगे, सी डी है और डी से ई है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्विकली लिख लेते हैं, ए एट द रेट बी, बी परसेंटेज सी, सी हैश टैग बी, डी स्टार ई, ठीक है, ये हमारा हो गया। तो हम अब चेक करते हैं कि क्या आ रहा है फाइनल कंक्लूजन। तो एट द रेट से है, वहां से डॉलर सॉरी डॉलर पे परसेंटेज पे गए तो वापस आ गए, फिर हैश टैग पे गए तो वहीं रहेगा बिकॉज फ्लो वहीं था, फिर स्टार पे जाना था, तो स्टार पे जा नहीं सकते, तो अब बस हम इसको रिप्रेजेंट करके चेक करते कि क्या है, ठीक है। तो ए स्टार ई है आपका, ए लेस देन ई, और ए एट द रेट ई हो गया, ए ग्रेटर देन इक्वल टू ई। तो क्या होता है इसमें, बेसिकली पूरा नंबर लाइन कवर हो गया आपका, तो इधर और होगा तो ऑप्शन थ्री हो जाएगा, ठीक है। यू कैन सी ऑप्शन थ्री इज आर आंसर। अब लेट्स बिगिन विद द सेवेंथ स्टेटमेंट। अब डायरेक्ट कंक्लूजन पे जाते, आई जे है डायरेक्ट यहाँ पे पूछ दिया है कि यहाँ पे दिया हुआ है आई परसेंटेज जे, ठीक है, और यहाँ दे दिया आई स्टार जे, तो नहीं हो सकता, वो तो ऑब्वियसली कुड बी वन टाइप, बट डायरेक्ट कंक्लूजन तो नहीं आ रहा है। जी और के बीच में, तो ये तीन के फ्लो में बढ़ेंगे तो हो जाएगा, तो डायरेक्टली लेते हैं, लिखने की जरूरत नहीं है। जी से एच है तो डॉलर यहाँ आ रहा है, फ्लो सेम है ना सी, तो कुछ चेंज करने की जरूरत ही नहीं है, सोचने की भी जरूरत नहीं है। तो डॉलर पे है, स्टार पे जाना है, स्टार पे वापस रह गए, और एट द रेट जाना है, तो एट द रेट तो जा नहीं सकते, और दोनों का डिजिट भी सेम नहीं है, तो इधर और का केस भी नहीं बनेगा, तो नीदर आ रहा है, ठीक है। तो अगर नीदर देखो तो ऑप्शन फोर आ रहा है, तो ऑप्शन सेवेंथ का ऑप्शन फोर शुड बी द आंसर। वैसे ही ऑप्शन क्वेश्चन नंबर एट पे पहुंचते हैं। यू से जेड पे, यू वी है, वी डब्ल्यू है, डब्ल्यू एक्स है, एक्स वाई है और वाई जेड है, तो कोशिश करते हैं डायरेक्ट करने का विदाउट लिख के, ठीक है। तो यू वी है तो स्टार पे थे, ठीक है, फिर वी डब्ल्यू है वो भी स्टार पे ही है, ठीक है, डब्ल्यू परसेंटेज एक्स है तो परसेंटेज पे जाना है फिर वापस आ जाना है, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन था, एक्स डॉलर वाई है, डॉलर पे गए वापस आ गए, और फिर वाई हैश टैग जेड है, ठीक है, हैश टैग पे जा ही नहीं सकते, तो बिना कुछ लिखे हमने इसे एलिमिनेट कर दिया। वी वाई है, ठीक है, तो वी वाई कैसे करेंगे, वी डब्ल्यू है, डब्ल्यू एक्स है, एक्स वाई है, तो यहां से चलते हैं स्टार पे बिगिन करते हैं, वी स्टार डब्ल्यू, फिर डब्ल्यू परसेंटेज एक्स, परसेंटेज पे गए तो फिर वापस आ गए, फिर एक्स डॉलर वाई, डॉलर से गए फिर स्टार पे वापस आ गए, तो वी स्टार वाई हमारा कंक्लूजन यहां भी आ रहा है, तो ऑब्वियसली सेकेंड वाला होना चाहिए, तो इफ ओनली सेकेंड कंक्लूजन इज ट्रू तो आंसर टू होगा इसका, ठीक है। कितना इजी हो गया, ऐसे करके आप इवॉल्व करोगे धीरे धीरे, जब आप प्रैक्टिस करोगे, तो इवन जो अगर आपका फ्लो में नहीं हो उसको दिमाग में आप अपोजिट देख के फ्लो चार्ट से फटफट से इसको सॉल्व करोगे, जितना कम लिखो उतना ज्यादा है, और ये प्रैक्टिस के साथ ही आएगा, एक साथ आप नहीं समझ सकते, जस्ट वो डिस्कशन से एक मैं लिख रहा हूं, और आपने देख रहे होंगे आप कि मैं कैसे धीरे धीरे मतलब इस टॉपिक्स को फास्ट किए जा रहा हूं। तो नाउ यू कैन सी द डिफरेंस इन स्पीड इन माई टीचिंग, सो यू हैव टू पिक द स्पीड बिकॉज इन योर एग्जाम यू हैव टू इवन सेव एवरी कपल ऑफ सेकेंड्स राइट, दैट विल इवॉल्व यू एंड सेव योर टाइम, पुट यू बियॉन्ड द कट ऑफ एंड पुट यू एट द स्कोर। सिर्फ कट ऑफ क्लियर करने से दैट्स नॉट आर एजेंडा, आपको अपनी लाइक इफ यू आर गिविंग अ बैंकिंग एग्जाम तो अच्छा हाई कट ऑफ स्कोर होना चाहिए, इवन कट ऑफ शुड बी जस्ट अ नंबर फॉर यू, ठीक है। तो एट का टू है, अब नाइन्थ पे चलते हैं, डायरेक्ट एक चीज नोटिस करेंगे, अगेन डब्ल्यू सी है, डब्ल्यू सी है, ठीक है, तो अब इसका मतलब इधर और का केस हो सकता है, ठीक है, तो डब्ल्यू ए हो गया, ए बी हो गया, बी सी हो गया, डायरेक्ट करते हैं, ठीक है, परसेंटेज पे थे डब्ल्यू परसेंटेज ए, फिर उसके बाद ए हैश बी,
तो हैश पे आ गए और बी एट द रेट सी, तो मीन्स यहां से यहां आ गए, ठीक है। तो हमारा फाइनल कंक्लूजन हुआ डब्ल्यू हैश टैग सी, ठीक है। तो ये तो यहीं पे आ रहा है, तो ओनली ऑप्शन वन होना चाहिए, ये फिर नहीं होगा। तो ओनली ऑप्शन वन फर्स्ट वाला है, तो हमारा आंसर यहाँ पे ये होगा। तो इधर और केस नहीं होगा, तो ऐसा नहीं है कि आप विदाउट क्वेश्चन पढ़े जस्ट देखे तो इधर और या नीदर और कुछ मार दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो इसीलिए जितने टाइप के मैंने क्वेश्चंस यहाँ पे कवर किए वो आपको दिख रहा होगा कि बहुत बहुत अलग है, कुछ कुछ का फ्लो सेम है, कुछ कुछ का फ्लो अलग है, और कैसे सारे बेसिक सारे क्वेश्चन बन जाएंगे आपके। इससे स्पीड में लाने के लिए वो आपका खुद का आर्ट होगा, जैसे आप अपने आप को इवॉल्व करोगे। तो टेंथ वाला क्वेश्चन देखते हैं, के जे से एन तक, ठीक है। जे के है, के आई है, फिर ये ब्रेक हो गया, तो ठीक है। तो फिर तो यहां से देखते हैं, जे के है, के एल है, एल एम है और एम स्टार एन है, ठीक है। तो कैसे करेंगे बेसिकली, सो एक तरह से आप खुद ही देखो, हैश है जे से के, के से एल हैश है, ठीक है। दिमाग में ये सब आपका चलना चाहिए, स्टार है और एम से एन फिर स्टार है, ठीक है। तो हैश और स्टार बेसिकली हम जाएंगे तो वापस से डायग्राम में अपना बस हैश और स्टार देखेंगे। तो हैश है यहाँ पे और यहां से स्टार देखेंगे, स्टार के बीच में तो जा ही नहीं सकते, तो ऑब्वियसली ये नहीं होगा कंक्लूजन। तो दूसरा ऑप्शन भी सेम है, तो इट मींस कि अब हम नंबर लाइन के बारे में चेक करेंगे, एट द रेट और स्टार को चेक करते हैं। एट द रेट आपका ग्रेटर देन इक्वल टू है और स्टार लेस देन है, इट मींस कि इधर और का क्वेश्चन हो जाएगा, तो इधर और ऑप्शन थर्ड है। एज यू कैन सी बिना लिखे हुए आप इसको फिर से थर्ड लिख दोगे, मार्क करोगे मिनिमम नंबर ऑफ टाइम में। एज यू कैन सी आंसर ये सारे थे और टेंथ का ऑप्शन का थर्ड वाला भी यहीं पे है, ठीक है। तो वी हैव कवर्ड ऑल दीज, आई थिंक आई हैव यू नो कोडेड इनइक्वालिटी का यही होता है बेसिक। एग्जाम में क्या होगा कि क्लब कर देंगे, कभी तीन को क्लब कर देंगे साथ में, कभी दो को क्लब कर देंगे साथ में, और बेसिकली आजकल के ट्रेंड में देखा जा रहा है कि ये सारी चीज ईजी हो रही है। तो वरी नहीं करना है आपको, अपना कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है, वट एवर कॉन्सेप्ट यू हैव गेन आई थिंक रिवाइज इट, रिमेम्बर की फ्लो के बारे में याद रखना है। जितने बार आपको डाउट हो रहा है एक बार फिर से रेफर करके आप देखो। तो हमने ये कोडेड इनइक्वालिटी का यहाँ पे ये वाला जो आपको एक्सरसाइज मैंने दिया था, जो काफी डिफिकल्ट होगा अगर आप बेसिक सॉल्व कर रहे होंगे, बट एज यू कैन सी नाउ दिस इज वेरी इजी। सो नाउ वॉट आई विल डू, आई विल प्लेस दिस क्वेश्चन, काइंडली पॉज द स्क्रीन, Try to solve all the questions. This is 5 caselet set और basic का exam में भी ऐसे ही type आता है। तो एक और caselet हम final coded inequality का discuss कर लेंगे। This is question 1, ये question 2 है और फिर जाके question 3 हो जाएगा। इसको बस आप pause करके खुद से try करिएगा एक एक करके। ये question 4 है और उसके बाद question 5 है, ठीक है। ये 5 question है और आप अपने screen को pause करके खुद से attempt करें और फिर जाके मैं डिस्कस करूंगा इस क्वेश्चन को, और ये कोडेड इनइक्वालिटी का लास्ट होगा इस बेसिकली, क्योंकि फिर एक और हम इनइक्वालिटी के बस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, उसके बाद फिर इस सेशन को रैप अप करेंगे। दैट विल बी इनफ फॉर योर इनइक्वालिटी एंड कोडेड इनइक्वालिटी। बाकी प्रैक्टिस शीट्स तो है ही, और फिर कोई भी डाउट्स होगा देन आई एम ऑलवेज देयर। तो सबसे पहले चलते हैं, हम फटाफट अपना रफ बना लेते हैं और उसके बाद डायरेक्टली जो हम लिखेंगे यहीं से लिखेंगे। एग्जाम में हम ऐसे ही करेंगे विदाउट रीडिंग क्वेश्चन, बस देखेंगे कि हाँ ये क्वेश्चन आया है, अपना ग्राफ बनाना चालू करेंगे, क्योंकि दिख जाएगा कि रिप्रेजेंटेशन कोडेड इनइक्वालिटी का है। तो पहला दिया हुआ ए, दैट दिस सिंबल इज देयर, तो इसको पावर अपॉन सिंबल कहेंगे, पावर बोल के चलते हैं। तो ए इज नॉट स्मॉलर देन बी, तो व्हाट इट मींस, इट इज ग्रेटर देन इक्वल टू बी, यहां पर प्लेस कर देंगे। ए परसेंटेज बी मीन्स इज नाइदर स्मॉलर नॉर ग्रेटर, तो इट मीन्स की परसेंटेज इज इक्वल टू। ए डॉलर बी मीन्स ए इज नाइदर स्मॉलर नॉर इक्वल, तो इट इज ग्रेटर देन, राइट, तो दैट इज डॉलर राइट हियर। ए एट द रेट बी मीन्स ए इज नॉट ग्रेटर देन बी, इट मीन्स स्मॉलर देन इक्वल टू, दैट इज एट द रेट हियर। एंड देन ए हैश टैग बी मीन्स ए इज नाइदर ग्रेटर नॉर इक्वल टू, लेस देन ही होगा, तो यहाँ लास्ट वाला हो गया, ठीक है। तो ये हमारा फ्लो चार्ट है, ये जो हमने ड्रॉ किया है, ठीक है। तो इसी के बेसिस पे हम क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए चालू करेंगे। सो द फर्स्ट इज 1 पावर 7, 7 एट द रेट 8,
and then there is a reversal of 5% 8 and $2 8. So let's start $2 7. So how will you do that? $2 8 is there, fine, and then 5% 8 is there, right? Or we need to go to 7@7 so that uska ulta ho jaye. To 7@8 ka ulta kya hai? Power at the rate ka ulta ye hai, to 8^7. Theek hai, to ye hamara ho gaya 2 se 7 ke beech mein relation. To kya hoga, dollar se power tak jana hai, dollar se power tak gaye to wapas dollar aa jayenge, to first follow kar raha hai. Theek hai, bahut simple hai. 5 hashtag 1. Theek hai, to 5% 8 hai, 8 aur 2 yahan pe, aur you know ulta lete hai, 5% 8 8 7 aur 7 1. Theek hai, सिंपल सोचते हैं, 7 5 से शुरू करते हैं, 5% 8. ठीक है, 7@8 है तो उसका उल्टा कर दो तो पावर. ठीक है, तो उसके बाद दूसरा हो गया 1^7, तो उसका उल्टा करना है, 7^1 हो जाएगा. तो ये तीन देखे, मतलब क्विकली कर रहा हूं, आई थिंक जस्ट फॉर रिप्रेजेंटेशन. तो परसेंटेज से पावर गया तो वापस आ गया, और एट द रेट गया तो आगे वापस आ गया, तो परसेंटेज होना चाहिए. तो ओनली ये नहीं आ रहा है, तो ओनली कंक्लूजन 1 इज ट्रू होना चाहिए. तो बेसिकली मैंने यहाँ पे क्या किया है, ये बस क्विकली एक फ्लो में अपना बस सिंबल्स लिख दिए, क्योंकि सिंबल ही मुझे मैटर करता है. तो ये आपको समझ में आ गया होगा अपना, ये आप लिखना भी मत या फिर माइंड में ही कर लेना, जितना आपको जो कन्वीनियंट पड़े धीरे धीरे आप उससे इवॉल्व करना. मैं बता रहा हूँ कि एज सच कि हमें बस फ्लो अपना मेंटेन रखना है. उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे. तो हम अपना वापस से एक बार ऐड कर लेते हैं जो फॉर्मूला हमने ऐड किया है. ठीक है, यहाँ पे रखते हैं, यहीं पे कर लेते हैं. ठीक है, तो वापस से चलते हैं यहाँ 5% 8. ठीक है ना, तो 9 5 है, 5 9 पे गए, 9 4 पे गए, 4 3 3 8. ठीक है, पूरा यहां से चलेगा, तो बस सिंबल लिखते जाते हैं. 9 power 5 है, तो 5 को इस साइड में करना है, तो पावर का अपोजिट एट द रेट, तो 5@9 हो जाएगा. ठीक है, फिर 9 $4 है तो डॉलर सेम रह जाएगा, फिर 4 $3 है तो डॉलर सेम रह जाएगा, एंड देन 8@3 है तो एट द रेट का उल्टा हो जाएगा, तो 3@8 हो जाएगा. तो ये हमारा फ्लो कंप्लीट हो गया. ठीक है, उसके बाद ऑब्वियसली अपने यहां से चालू करते हैं, एट द रेट से डॉलर पे जा नहीं सकते, तो ऑब्वियसली ये गया, देयर इज नो कंक्लूजन बिटवीन दीज टू. सो 9 at 9 power 8 है. ठीक है, तो 9 power 5 है, अदरवाइज 9 at $4 है यहाँ पे, और 4 3 है, 3 8 है. ठीक है, तो इस फॉर्म में हम बढ़ते हैं यहाँ पे सेकंड वाला, तो 9 $4, 4 $3 एंड 8@3 है, तो 3 power 8 हो जाएगा. तो ये तीन हो गया हमारा इस फ्लो में. अब $ वही रह गया, पावर गया तो डॉलर वापस, अगेन डॉलर आना चाहिए, यहाँ पे पावर है तो ये भी नहीं होगा, तो नीदर कंक्लूजन 1 nor 2 इज ट्रू. ठीक है, अब देख सकते हैं कितना इजी है. तो अब थर्ड वाले पे चलते हैं और वापस से अपना जो चार्ट है वो रेफर कर लेते हैं यहीं पे रख के. ठीक है, तो 2 power 3 है, तो ठीक है ना, 2 से 4 4 से 1 1 से 5 5 से 3. तो चलो चलते हैं वहां से, 2 hashtag 4 है, 4 power 1 है, 1@5 है, $5 3 है. ठीक है, फ्लो दिख गया होगा आपको किस तरह से मैं बढ़ा. ठीक है, तो 2 से 3 के बीच में पहुंच गया, बस लिख नहीं रहा हूं असली मतलब, अदरवाइज आपको समझ में आ गया होगा. तो हैशटैग से पावर जा नहीं सकते, शुरू में ही खत्म. ठीक है, तो 4% 5 पे अब कैसे बढ़ेंगे, सेकंड वाला 4 1 हो गया, 1 5 हो गया. ठीक है ना, तो कैसे 4 power 1 1@5 हो गया, तो पावर से एट द रेट, तो यहां पावर है, एट द रेट जा नहीं सकते, तो ये भी नहीं. तो थर्ड वाले का भी ऑप्शन इन ईदर कंक्लूजन 1 or 2 हो गया. यहां मैं बस रिप्रेजेंटेशन के लिए दिखा रहा हूं ताकि आपका ये भी कवर हो जाए और आपको कोई कंफ्यूजन ना बचे इस चीज को सॉल्व करने में. फोर्थ क्वेश्चन है, इसमें क्या है, 2 7, तो 5 2 है,
अदरवाइज 2 8 नहीं तो 5 2 से 5 1 1 7 ठीक है ना, यहां से पहुंच सकते हैं ये तीन को देख के। तो 5% 2 है उसका उल्टा कर दो, परसेंटेज का उल्टा परसेंटेज ही रह जाएगा ठीक है। तो 2% 5 हो गया, फिर 5 $1 है तो $1 हो गया, डॉलर ही रहेगा। 7% 1 है इसका उल्टा करना है तो परसेंटेज का उल्टा अगेन परसेंटेज ही रह जाएगा ठीक है। तो परसेंटेज हो गया, तो हो गया हम पहुंच गए 2 से 7 तक। तो कहां से बिगिन करते हैं, तो परसेंटेज से डॉलर एंड फिर वापस परसेंटेज, तो डॉलर आ जाएगा। तो डॉलर तो है नहीं, $2.7 है नहीं, तो वी हैव टू रिमूव दिस, ये नहीं होगा ऑप्शन। फिर 8% 7 ठीक है ना, तो देखते हैं 8 2 है और 2 5 5 1 1 7 ठीक है ना, यहां से पूरा लेंगे। तो वापस से करते हैं, 2 #8 है तो # का उल्टा डॉलर हो गया, तो $8.2 हो गया। फिर 5% 2 है तो परसेंटेज का उल्टा, ताकि 2% 5 हो जाए, क्यों परसेंटेज का उल्टा तो परसेंटेज ही है। फिर $5.1 सेम फॉर्म में है, और 7% 1 है तो 1 को 7 के टर्म में करना है, तो परसेंटेज का तो फिर परसेंटेज ही हो जाएगा। तो ये हमारा इस तरह से लेफ्ट टू राइट फ्लो है। अब चेक करते हैं, डॉलर पे है, परसेंटेज पे गए वापस आ गए, फिर डॉलर पे ही रह गए, फिर परसेंटेज पे गए, फिर वापस आ गए। तो यहाँ पे डॉलर आना चाहिए, यहाँ पे परसेंटेज दिया है, तो ये भी नहीं है। नीदर कंक्लूजन 1 or 2 इज ट्रू, डी ऑप्शन होगा। अब देख सकते हैं कितना सिंपल है ये चीज, कुछ करना नहीं है, बस आपको अपना जो ये ग्राफ है इसको अच्छे से रेफर करते रहना है और फिर आगे बढ़ना। अब यहाँ पे एक चीज देखते हैं, ऑब्वियसली हमेशा जब भी दोनों ऑप्शन कंक्लूजन में सेम डिजिट होगा एंड ऑफ द एंड, तो इधर और का ऑप्शन चालू हो जाता है ठीक है ना। दिमाग में रहना चाहिए कि अगर नहीं दोनों क्रॉस कर दिए तो इधर और देख लेना चाहिए, दैट्स अ गुड हैबिट राइट, यू हैव अंडरस्टूड। बढ़ते हैं, तो 2 1 है और 1 से 4 ये दोनों मिला के हो जाएगा 2 और 4 का, बहुत सिंपल है। तो 2% 1 1 power 4 ये दोनों, अब यही देखते हैं क्या आता है। तो परसेंटेज है, उससे पावर गए तो वापस से आ गए, तो 2% आ रहा है हमारा आंसर, 2% 4 ठीक है ना। तो ऑब्वियसली 2% 4 तो ऑप्शन 2 में, तो कंक्लूजन 2 शुड बी ट्रू। आई एम सॉरी वो नहीं होगा, एक्चुअली क्या है कि परसेंटेज से पावर पे गए तो परसेंटेज से पावर पे गए तो वापस नहीं आएंगे, एक्चुअली दैट फ्लो है, बाय मिस्टेक मैंने वो बोल दिया। तो हमारा कंक्लूजन एक्चुअली आ रहा है क्योंकि यहीं पे हम रह गए, तो ये आ रहा है ठीक है। तो 2 power 4 आना चाहिए, ऑप्शन में तो नहीं है, बट चेक कर लेते कि ऑप्शन में इसको सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। तो इसका मतलब होता है एक्चुअली 2 > 4 ठीक है। अब देखते ऑप्शन कर पा रहा है कि नहीं इधर और में। $2 का मतलब होता है > 4, परसेंटेज का मतलब होता है 2 = 4, तो ऑब्वियसली इधर और होगा। सॉरी वो बी नहीं था, बिकॉज मैंने फ्लो गलत ले लिया था। तो यू कैन सी ये सारे क्वेश्चन में जब होता है तो इधर और का केस होता है, और ये भी मैंने डिस्कस कर लिया ऑलरेडी आपसे, तो इसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो ये कंप्लीट करता है हमारा कोडेड इनइक्वालिटी। और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं अगेन, इस स्टेटमेंट को कैसे कैसे क्लब करके आपके मॉक्स आएंगे, जैसे जैसे आप प्रैक्टिस क्वेश्चन बनाओगे तो उसके बाद आपको डिफरेंट टाइप हो जाएगा, बट मोर और द लेस यही रहेगा, आपका ऐसा ही टाइप का क्वेश्चन आएगा एग्जाम में अगर आता है तो। जनरली बेसिकली अगर मैं देख रहा हूं जिस तरह से ट्रेंड होती है, उस बेसिस पे इनइक्वालिटी ज्यादा आता है जो कोडेड इनइक्वालिटी के चक्कर में। तो करते हैं कि ये आंसर्स थे आपके कोडेड इनइक्वालिटी जो अभी 5 डिस्कस किए। तो एक एक्सरसाइज शीट बनाते जो SBI PO 2016 में प्रीलिम्स में आया था अभी, तो मेमोरी बेस्ड है और ऐसा ही एग्जैक्ट क्वेश्चन आया था, 5 केसलेट था और ये है। तो आप अपनी स्क्रीन को पहले पॉज करें और इस क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करें, ताकि आपको आइडिया मिल जाएगा कि कितना इजी हो जाता है एक बार आपको बेसिक, और मतलब यू नो जब आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है तो ठीक है। तो आप इसे खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो, फिर मैं इसे सॉल्व करूंगा और ये हमारा फाइनल केसलेट होगा इस टॉपिक इनइक्वालिटी एंड कोडेड इनइक्वालिटी में। तो अब बढ़ते और बनाते हैं इस क्वेश्चन को, और कोशिश करेंगे हम स्पीड में बनाएं ताकि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ज्यादा बेटर प्रेफर हो ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं जी और ई के बीच में ठीक है ना। तो जी और ई के बीच में कैसे पहुंचेंगे, जी यहाँ पे है, सी तक का रिलेशन है, उसके बाद सी डी के टाइम में है, तो ठीक है चलते हैं यहाँ पे। जी इक्वल्स टू एफ दिया हुआ है, एफ इज लेस देन इक्वल टू सी दिया हुआ है ठीक है, सी इक्वल्स टू डी दिया हुआ है, डी इज लेस देन इक्वल टू ई दिया हुआ है ठीक है ना। अब कैसे होता है चेक करते हैं इन दोनों के बीच में कोई
कॉमन पॉइंट जो हमारा है एक डायरेक्शन में है और जो सबसे छोटा है यही वाला लेस देन इक्वल टू है, तो जी लेस देन इक्वल टू ई ही हो जाएगा, जी लेस देन इक्वल टू ई ही हो जाएगा, तो कंक्लूजन वन ट्रू होगा। और अब सेकेंड वाला चेक करते हैं, ठीक है ना, आपको समझ में आ गया होगा ये कैसे हो रहा है। सेकेंड वाला चेक करने के लिए ए ग्रेटर देन एच, तो यहां से यहां तक हम आए ई और उसके बाद अदरवाइज सी तक आके यू कैन पुल इट फ्रॉम हियर राइट, तो ए ग्रेटर देन बी, बी इज लेस देन इक्वल टू सी, सी इज ग्रेटर देन इक्वल टू एफ, इक्वल्स टू जी ग्रेटर देन एच, तो होगा क्या, साइन रिवर्स हो गया ना यहीं पे, तो फ्लो तो कॉमन पॉइंट है ही नहीं, तो ये नहीं होगा, तो ऑप्शन वन कंक्लूजन वन हो जाएगा। सी कितना डायरेक्ट है ये सब, तो इफ कंक्लूजन वन ओनली फॉलोज वन का, ठीक है, वन का वन हो जाएगा। अब सेकेंड पे चलते हैं, तो V और S के बीच में निकाल रहे हम, तो V और S कैसे आएगा, V T तक है, फिर T से S पुल कर लेंगे, ठीक है, तो V इक्वल्स टू U है, U इज लेस देन इक्वल टू T है, T इज ग्रेटर देन S है, यहाँ पे हमारा एक फ्लो हो गया, ठीक है। अब चेक करते हैं कि क्या है, ऑब्वियसली रिवर्स हो गया साइन यहां से यहाँ पे, तो ऑब्वियसली कोई कंक्लूजन नहीं होगा, हटा देते हैं, तो वन कंक्लूजन नहीं होगा। B और H, ठीक है ना, तो B और H कैसे पहुंचेंगे, H यहाँ है, तो कोई भी T के बाद पुल कर लेंगे, H आ जाएगा, तो ये पूरा लेके B और H कर लेते, तो B इज लेस देन V इक्वल्स टू U, U इज लेस देन इक्वल टू T एंड T इज लेस देन इक्वल टू H, तो यहाँ पे यू कैन सी फ्लो तो एक ही है कॉमन पॉइंट का, लेस देन है सारा लेस देन इक्वल टू, बट जो छोटा वाला ये है इक्वल टू को तो इग्नोर कर देंगे, तो लेस देन है, तो कैसा हो जाएगा फाइनल कंक्लूजन, B लेस देन H हो जाएगा, तो B लेस देन इक्वल टू H है, तो नहीं ये भी नहीं है, तो दोनों नहीं हुआ, तो नीदर कंक्लूजन, तो टू का डी, ठीक है। आई होप ये क्लियर है ये, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, आप देख सकते हैं कि 2016 का है एकदम लेटेस्ट। तो थर्ड क्वेश्चन पे बिगिन करते हैं एच से एल में, ठीक है ना, तो एच आर के, के से एल पुल कर लेंगे, ठीक है, तो कैसे रिलेशन बनाएंगे, एच ग्रेटर देन इक्वल टू आर ग्रेटर देन के लेस देन इक्वल टू एल, ऑब्वियसली अगेन रिवर्सल ऑफ साइन है, तो कोई कंक्लूजन ही नहीं होगा, तो वन नहीं है। सेकेंड देखते हैं आर और एफ के बीच में, ठीक है, तो आर के है, के और एफ का रिलेशन है, तो आर ग्रेटर देन के है और के इज ग्रेटर देन एफ है, तो ठीक है इसमें तो एक फ्लो है और प्लस जो कॉमन पॉइंट है, तो आर ग्रेटर देन एफ होगा, तो कंक्लूजन टू फॉलोस, सो इफ कंक्लूजन टू ओनली फॉलोस, तो आंसर थर्ड का बी होगा, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन फोर, ठीक है, क्विकली कर रहा हूं जस्ट बिकॉज एग्जाम में आपको ऐसी स्पीड पकड़नी होगी, इससे भी फास्ट, मतलब आपको कुछ रेफर नहीं करना होगा। एन से क्यू के बीच में, तो क्यू और पी और जेड का रिलेशन है, तो ठीक है एन पी हो गया और पी क्यू खींच देंगे वहां से ही, मतलब वी कैन टेक, ठीक है, तो एन ग्रेटर देन पी इक्वल टू पी, पी इज लेस देन इक्वल टू क्यू, तो कोई रिलेशन ही नहीं होगा, वन में है तो कोई, क्योंकि अपोजिट है ना, साइन रिवर्सल हो रहा है, यू कैन सी, तो फर्स्ट तो नहीं होगा। सेकेंड देखते हैं जेड और टी के बीच में, तो यहाँ पे Z और T के बीच में आने में K पहुंचना होगा, तो यहां से Z इज ग्रेटर देन Q, Q इज ग्रेटर देन इक्वल टू P, P इज ग्रेटर देन K, ठीक है, और K इज लेस देन T, ठीक है ना, तो फिर अगेन साइन रिवर्स हो गया, तो Z और इसके बीच में कोई रिलेशन ही नहीं बनेगा Z का, तो नीदर कंक्लूजन वन, और फोर का D हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं फिफ्थ वाला, तो क्या है N और E के बीच में, सो एन ओ एच पहुंचेंगे और एच और ई यहाँ पे खींच लेंगे, फिर उसके बाद सो एन इज लेस देन इक्वल टू ओ, ओ इक्वल्स टू एच, एच इज लेस देन इक्वल टू ई, ठीक है ना, डायरेक्शन एक ही है अपना, और सबसे इक्वल टू को तो इग्नोर करते हैं, तो यहां से यहां पहुंचेंगे, तो हमारा फाइनल कंक्लूजन आएगा फर्स्ट का एन लेस देन इक्वल टू ई, तो हमारा लेस देन इक्वल टू ई आ रहा है, तो फर्स्ट फॉलो करेगा, ठीक है ना। यहाँ पे है एस और पी के बीच में देखते हैं, तो एस और एच में डायरेक्शन ले लेंगे और उसके बाद फिर यहां से खींच लेंगे, ठीक है, तो S इज ग्रेटर देन H, H इज ग्रेटर देन P, ठीक है ना, तो S ग्रेटर देन P हो गया, वही है, तो सेकेंड वाला भी फॉलो कर रहा है, तो इफ बोथ कंक्लूजन वन एंड टू फॉलोस, तो फिफ्थ वाला का E हो गया, तो एज यू कैन सी जो ऑप्शंस आंसर्स है सारे ये है, ठीक है। तो एज यू कैन सी जो मैं आया था स्टार्टिंग में धीरे धीरे क्वेश्चन डिस्कस करा था, उसके बाद जो स्पीड आप देख रहे होगे, इवोल्यूशन हुआ होगा जो हमारा फर्स्ट बेसिक लेक्चर से आज में,
यू कैन नाउ काउंट अ डिफरेंस बिटवीन द स्पीड. तो दिस विल हेल्प यू, आपको खुद से स्किल डेवलप करना होगा टू सॉल्व इट फास्टर एंड फास्टर देन द अदर्स. तो दिस कंप्लीट्स आवर एंटायर सेशन ऑफ आई थिंक इट विल बी मोर देन 3 hours. The entire session of inequality and coded inequality is completed. I hope you like this video. For any doubt, I am always reachable. So thank you for watching this video, and I hope you are enjoying this entire online course. The way the teaching is done with a slow speed and, you know, with a improved speed to push you in the line of competitive exam. So thank you so much again. Or koi bhi problem ho to aap discuss kar sakte ho. You will get through the links from where you can reach me. Thank you so much.